Hello students, before we start or move towards our next topic, I would like to appreciate all the students who are completing their homework and sending it to me. It is really good job. This will be very much helpful for you to get your internal marks, because this time, if at all the situation continues, so on the basis of that, the work done by you, I will give you the internals. All the students who are sending me the homework, I am keeping a note of those students. Don't worry about it. If at all sometimes your name is not there, just remind me, I will add the name. Okay? So, and sometimes it happens ki bahut sare message aate na, to ek aadha message beech mein skip ho jata hai. Okay? So, let us start with our today's topic. Our today's topic would be presentation of data on graphs and diagrams. So, first we'll understand what is graphs, diagrams, and then we'll understand how it should be presented on in economics, how it is useful and how it should be presented. Okay? Okay, so let us start with our today's topic. Our today's topic is chapter number 1, and in that we will study 1.6 presentation of information or data in economics. I hope things are clear. ठीक है, दिखाई दे रहा है सबको? अगर ये मेथड, आई एम यूजिंग न्यू मेथड टूडे, अगर आपको नहीं समझ में आए या फिर दिखने में प्रॉब्लम हो तो जस्ट इन्फॉर्म मी, टेक्स्ट मी एट द एंड ऑफ द lecture. Okay, so presentation of data. Now this presentation of data, it can be done in, you can say, three ways. First is descriptive way. Second is your in the form of data table. And third, it will be in the form of graph. Okay, let me explain all the three, first, second, third method with the help of example. For example, मैं दे रही हूँ आपको law of demand का. मैं आपको बता दूँ, this law of demand is going to be very important part of your whole textbook. Law of demand बहुत important, इसलिए मैं उसी के example से समझा. तो example law of demand क्या है, मैं पहले use करती हूँ descriptive method. If I'll be using descriptive method, मैं अगर descriptive method use करती हूँ तो I will use words and I will write down. When other things remain constant, एक मिनट बेटा, मैं थोड़ा ये इसको सेट कर लूँ. When other things remain constant, when other things remain constant and price, and when price increases, demand decreases, and vice versa का मतलब क्या है? कि वेन प्राइज इंक्रीजेस डिमांड डिक्रीजेस, एंड वेन प्राइज डिक्रीजेस डिमांड इंक्रीजेस. दैट इज प्राइज इंक्रीजेस डिमांड डिक्रीजेस, प्राइज डिक्रीजेस डिमांड इंक्रीजेस. ठीक है, दिस इज हाउ आई विल एक्सप्लेन. थोड़ा आउटर डिस्टर्बेंस रहेगा, बट आई होप आई एम मेकिंग द थिंग्स क्लियर फॉर यू. सो दिस इज योर डिस्क्रिप्टिव मैथड. सेकेंड मैथड आपकी रहेगी विद द हेल्प ऑफ डेटा टेबल. ठीक है, विद द हेल्प ऑफ डेटा टेबल. तो ये जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया डिस्क्रिप्टिव मेथड, उसी को मैं डेटा टेबल में डाल देती हूँ. आई विल पुट द टेबल ऑफ प्राइस एंड डिमांड. प्राइस इज 1, 2, 3, 4, 5, एंड व्हेन द प्राइस इज 1, डिमांड इज 5, 4, 3, 2, 1. व्हेन प्राइस इज लोएस्ट, डिमांड इज हाइएस्ट. व्हेन प्राइस इज हाइएस्ट, डिमांड इज लोएस्ट. सो आई हैव एक्सप्लेन, ये जो मैंने आपको डिस्क्राइब किया, सेम थिंग आई हैव यूज्ड विद द
help of data table. Okay, this is law of demand with the help of descriptive method. This is law of demand with the help of data table. Now third method will be your with the help of graph. So with the help of graph, if I'll put, so always this is your x-axis, this is your y-axis. So on x-axis always we have independent variable and demand is an independent variable. Sorry, on x-axis we have the, you can say, dependent variable, and y-axis we have the independent variable. Price. Okay. On y-axis we have the independent variable. On x-axis we have the dependent variable. And I will put value of 1, 2, 3, 4, 5. Here also 1, 2, 3, 4, 5. आप लोग 1 centimeter का proper distance लेंगे. मैंने ऐसे ही like randomly बता दिया है. Just to save the time. और ये this will be a 0. From both for both the side x-axis as well as for y-axis 1, 2, 3, 4, 5. So if I put the value, so हमने यहाँ पे की है price है 1, 2, 3, 4, 5. When price was 1 at that time demand was 5. So I would say when price was 1 at that time, I'll make a dotted line. Demand was 5. This is your first point. When price was 2 at that time, demand was 4. This is your second. When price was 3 at that time, demand was 3. When price was 4, at demand was 2. At when price was 5, at that time demand was 1. So when we plot all these 5 points, we will get a, you can say, negative line. So I've explained law of demand with 3 methods. First is your descriptive method, second is your data table method, and third one is your graph method. ठीक है, तो प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा कैन बी डन विथ 3 मेथड्स. फर्स्ट इज डिस्क्रिप्टिव, सेकेंड इज डेटा टेबल, थर्ड इज ग्राफ. नाउ विल मूव ऑन टू द इम्पॉर्टेंस. आई होप आई एम मेकिंग द पॉइंट क्लियर टू यू. इफ यू हैव डिफिकल्टी यू कैन आस्क मी. स्टेटिस्टिकल मेथड, इम्पॉर्टेंस ऑफ स्टेटिस्टिकल. आउटर थोड़ा आज डिस्टर्बेंस ज्यादा है, बट आई डोंट नो. आई होप माई वॉइस इज क्लियर टू यू. ओके, और मेरा हेडफोन भी आज थोड़ा अच्छा वाला नहीं है. ओके, लेट अस मूव. फर्स्ट इज वाई वी नीड इज स्टेटिस्टिकल इन्फॉर्मेशन. फर्स्ट वी नीड टू कन्फर्म अ प्रिंसिपल. ठीक है, जैसे फॉर एग्जाम्पल लॉ ऑफ डिमांड, लॉ ऑफ सप्लाई है ना, लॉ ऑफ डिमांड है, या फिर लॉ ऑफ सप्लाई है. Then you have law of marginal utility. ये सब हम लोग आगे जाके पढ़ेंगे. We are going to study all these things in future, है ना. तो ये सब चीजें जो है हम लोग पढ़ेंगे. तो law of ये जो जितने भी law है, if you want to confirm this, we will use any of the 3 above method, descriptive method, data table method or the graph method. So this will help you to, you can say, confirm that our principles are correct. Or else you have to find out the, you can say, relationship between different 2 variables, independent and dependent variable, like for example rainfall and crop. So rainfall is a independent variable and crop will be your dependent variable. Corona and sale, movie ticket sale. जब तक कोरोना रहेगा तब तक मूवी टिकट्स का सेल्स क्या होगा, कम ही रहेगा. जैसे जैसे कम होगा कोरोना, तब तक मूवी टिकट्स का सेल्स बढ़ेगा. सो एनी टू, यू कैन से, ये दोनों जो है रेनफॉल और कोरोना, मैंने क्या बताया, इंडिपेंडेंट वेरिएबल है. एंड द क्रॉप एंड मूवी टिकट्स वुड बी योर, यू कैन से, डिपेंडेंट वेरिएबल. ठीक है, सो फर्स्ट वी नीड इट इज फॉर कन्फर्मिंग एनी प्रिंसिपल. सेकेंडली वी नीड द, यू कैन से, स्टेटिस्टिकल इन्फॉर्मेशन टू फाइंड आउट चेंजिंग ट्रेंड्स इन इकोनॉमिक पैरामीटर्स. अब वो पैरामीटर्स क्या है, जैसे पॉवर्टी है ना, अनएम्प्लॉयमेंट, उसके अलावा यू कुड बी सेइंग प्रोडक्शन ऑफ एग्रीकल्चर सेक्टर, एग्री
culture, service sector, etc. Oopsie, service sector, etc. ठीक है, तो ये सब जो चेंजेस आएंगे उसको हम लोग को डिफाइन करने के लिए वी नीड दिस, यू कैन से मेथड, डिस्क्रिप्टिव मेथड है या फिर जो भी मेथड है उसको यूज करके हम डायग्राम्स बनाएंगे एंड वी विल कंफर्म दैट सपोज अगर हम लोग पॉवर्टी की बात करें तो अगर पॉवर्टी का इस तरह का कोई ग्राफ बनता है दिस प्रूव्स दैट पॉवर्टी इज रिड्यूसिंग. ये क्या बता रहा है? पॉवर्टी इज रिड्यूसिंग. और अगर इसका डायग्राम इस तरह से कुछ बनता है ऑफ डिफरेंट टेंस दैट मीन्स इट इज इंक्रीजिंग. सो द ग्राफ्स एंड डायग्राम्स हेल्प्स यू टू फाइंड आउट व्हाट इज द ट्रेंड. और अगर पॉवर्टी का डायग्राम समथिंग ये है तो ये बोलेंगे दिस इज कॉन्स्टेंट. ये क्या है? कॉन्स्टेंट. पॉवर्टी ना बढ़ रही है ना घट रही है. ठीक है, दिस इज इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग. सो दिस थिंग्स वी कैन फाइंड आउट विद द हेल्प ऑफ योर यू कैन से ग्राफ एंड डायग्राम. लेट अस टेक सेकंड पेज, फ्रेश पेज ले लेते हैं हम लोग. थर्ड इज टू मेक कंपैरेटिव स्टडी इजी. किसको कंपेयर करना होता है हमको? वी माइट हैव टू कंपेयर टू कंट्रीज. ठीक है, लाइक फॉर एग्जाम्पल इफ आई हैव टू कंपेयर, ये जैसे एक फॉर एग्जाम्पल एक डायग्राम है एंड इफ आई से दिस इज द लेवल ऑफ कोरोना इन इंडिया एंड दिस इज द लेवल ऑफ अमेरिका, लेवल ऑफ कोरोना इन अमेरिका. ठीक है, ये इंडिया का है और ये अमेरिका का है. तो इसको देख के आप क्या बता सकते हो कि भाई हियर इन अमेरिका द लेवल ऑफ कोरोना इज हाई एंड हियर इन इंडिया द लेवल ऑफ कोरोना इज लो. सो टू मेक कंपेरेटिव स्टडी इजी, डेटा जो होता है इट मे बी देर आर सर्टन पीपल हु मे नॉट बी इलिटरेट. सो इलिटरेट पीपल के लिए इट बिकम्स इजी टू मेक यू कैन से कंपेरेटिव स्टडी. तो हम कंपेरेटिव स्टडी किस चीज का कर सकते हैं? वी मेक ए कंपेरेटिव स्टडी ऑफ पर कैपिटा इनकम, नेशनल इनकम, ठीक है, अनएम्प्लॉयमेंट, किसी भी चीज का, दो कंट्री का, दो स्टेट का या फिर इंडिया का इट्सेल्फ. कि भाई दिस इज फॉर एग्जांपल दिस इज कोरोना इन लास्ट मंथ, दिस इज कोरोना इन दिस मंथ. अगर इंडिया का इट्सेल्फ हम लोग बोले तो दैट विल बी, तो दैट इज व्हाट योर यू कैन से वी आर मेकिंग कंपेरेटिव स्टडी. प्लेस बेस भी कर सकते हैं और इंडिया का भी कर सकते हैं, इन द मंथ ऑफ सेप्टेम्बर, इन द मंथ ऑफ अक्टूबर, लाइक दैट सेप्टेम्बर अक्टूबर इस तरह से कर सकते हैं. तो इट मीट बी दिस यू कैन से डेटा टेबल, मतलब डिस्क्रिप्टिव मेथड है या डेटा टेबल मेथड है या ग्राफ इज बी यूजफुल फॉर दैट ऑल्सो. ठीक है, नेक्स्ट इज यूज मे टू, ये हो गया. देन वी हैव फोर्थ वन वुड बी टू मेक प्रिसाइज प्रेजेंटेशन of facts. As I told you, even a layman can understand diagrams or you can say graphs very easily. And it you can say helps you to find out disparities in the income or expenses. You know, it helps you to find out the trend. मतलब for example, this is the trend. कि भाई एक मैं ऐसा बोल सकती हूँ कि जून महीने में always sales is like this. जुलाई में सेल्स इंक्रीजेस, अगस्त में सेल्स डिक्रीजेस. तो इफ दिस इज अ ट्रेंड ऑफ 2019, तो सेम ट्रेंड वुड बी फॉर 2020. ये मैं बोल सकती हूँ कि अगर जून का सेल्स इतना है तो 2019 में जो पास्ट था तो मैं फ्यूचर के लिए भी प्रिडिक्ट कर सकती हूँ कि भाई फ्यूचर में भी ये रहेगा. इट मे बी सेम, इट मे नॉट बी सेम, बट दिस इज अ साइंटिफिक मेथड ऑफ पुटिंग. हम लोग कोई भविष्यवाणी बाबा जी के, बाबा जी ने बोला ऐसा नहीं भाई, हम लोगों ने ये सद गया. जैसे ये और ये मैं बताती हूँ फॉर एग्जांपल सेल ऑफ अम्ब्रेला. ठीक है, तो मैं ऐसा बोल सकती हूँ कि भाई जून जुलाई अगस्त में ये महीने में, जुलाई महीने में सेल्स ऑफ अम्ब्रेला विल बी हाईएस्ट. क्यों? क्योंकि रेनफॉल जून जुलाई महीने में इट इज हाईएस्ट. अगस्त में जाके धीरे धीरे सबके पास अम्ब्रेला आ जाती तो सबको लगता है अभी जाने वाली है. तो दिस मंथ योर अम्ब्रेला सेल्स वुड बी हाईएस्ट, सो यू शुड बी रेडी विद योर प्रोडक्शन. एवरी ईयर दिस वुड हैपन. अब ऐसा भी हो सकता है कि 2019 में बारिश हुई थी, 2020 में बारिश ना हो, तो दिस ट्रेंड वुड फेल. बट अप्रोक्सीमेटली वुड से to make a precise presentation of the facts which will help you to, you can say, make decisions for the future as well. It can be
done with the help of your graphs and diagrams, or using your descriptive method or data table method or diagram method. Okay, now this is your importance of statistical information, which is given on your page number 5. Now we'll move on to the 1.8 prerequisite before collecting statistical information. What are the prerequisite? सबसे पहले तो यू योर डायग्राम, व्हेनेवर यू मेक अ डायग्राम, द सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन शुड बी ऑथेंटिक. ठीक है, व्हाट इज ऑथेंटिक सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन? सबसे पहले तो देखते हैं व्हाट इज द अनऑथेंटिक सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन. सो सबसे बड़ा अनऑथेंटिक सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन इज गूगल. नेवर ट्रस्ट व्हाट गूगल सीज. गूगल देवता की बात कभी भी मानना मत, क्योंकि अगर गूगल देवता के पास जाकर बोलोगे ना कि आई एम हैविंग अ हेडेक, तो वो क्या बोलेगा पता है? यू हैव ट्यूमर. क्योंकि हेडेक इज वन ऑफ द सिम्टम्स ऑफ ट्यूमर. आप खाली लिख के देखो, आई हैव सीवियर हेडेक फॉर कंटिन्यूअस फ्यू डेज, तो बोलेगा भाई आपको तो ट्यूमर है या फिर आपको कैंसर है. आपको ऐसा कुछ भी नहीं होगा, पर आपके मन में वहम डाल देगा और आपको लगेगा कि भाई हाँ मैं तो बीमार हो गया. अदर देन दैट, एनी पर्सन लाइक मी, मैं भी अगर जाके वहां पे जाऊं, गूगल पे मेरा एक प्रोफाइल बना दूं ना कि आई एम अ बिग मल्टी बिलियनर और आई एम अ स्टार, तो गूगल विल एक्सेप्ट इट विदाउट आस्किंग मी एनी फर्दर क्वेश्चन. Yes or no? So you cannot trust Google. You have to have the authentic source. Wo authentic source kaun se honge? It will be government or government aided committees. Government ki jo committees hoti hai, ya fir you can say गवर्नमेंट ही हो ना, अब और किसी का उसमें. फॉर एग्जाम्पल CSO, सेंट्रल स्टेटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन, दिस इज अ गवर्नमेंट, यू कैन से गवर्नमेंट का एक डिपार्टमेंट है विच गेट्स इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू पॉपुलेशन सर्वे. आपको पॉपुलेशन से रिलेटेड या फिर यू कैन से डेवलपमेंट से रिलेटेड जो भी ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन चाहिए, यू शुड टेक इट फ्रॉम द CSO's, यू कैन से वेबसाइट. और आप गूगल पे जाके या फिर फेसबुक पे जाके या फिर इंस्टाग्राम पे जाके जो भी आपको, या फिर ग्राम या फिर व्हाट्सएप, ऑल दिस आर हैविंग 99% फेक न्यूज. ये सब फेक होते हैं. गवर्नमेंट जो देती है दैट इज ओनली करेक्ट. ठीक है, न्यूज़पेपर्स, बिकॉज न्यूज़पेपर्स दे के नॉट लाई. न्यूज़पेपर, अच्छा कुछ पेपर्स लाई भी करते हैं, आई डोंट वांट टू गिव द नेम, पर वो न्यूज़पेपर है ना, अब यू नीड टू चेक द क्रेडिटेबिलिटी ऑफ दैट न्यूज़पेपर और न्यूज चैनल. ठीक है, जैसे जैसे फॉर एग्जाम्पल देर इज बीबीसी इज नोन फॉर ऑथेंटिक न्यूज, है ना. बीबीसी की एक क्रेडिटेबिलिटी है. और बहुत सारे इंडियन चैनल्स है, I don't want to give their name, उसमें 90% न्यूज क्या होती है, फेक होती है. तो फेक न्यूज या फिर फेक रिपोर्ट्स को आपको कंसिडर नहीं करना. ठीक है, फर्स्ट थिंग यू नीड टू बी कॉशियस, प्री रिक्वेस्ट कि टेक द इन्फॉर्मेशन फ्रॉम ऑथेंटिक सोर्स. सेकेंड इज क्लेरिफाई योर इंडिपेंडेंट एंड डिपेंडेंट वेरिएबल. ठीक है, बिकॉज द प्लेस फॉर डिपेंडेंट एंड इनडिपेंडेंट वेरिएबल इज फिक्स ऑन यू कैन से एक्स एक्सिस. वी ऑलवेज हैव द यू कैन से इनडिपेंडेंट वेरिएबल, सॉरी डिपेंडेंट वेरिएबल, एंड वाई एक्सिस वी हैव द इनडिपेंडेंट वेरिएबल. तो यू कैन से हम लोगों को क्या करना है, वी नीड टू बी वेरी मच कॉशियस अबाउट द इंडिपेंडेंट एंड डिपेंडेंट वेरिएबल. आप एकदम कॉशियस होंगे,
देन ओनली योर डायग्राम विल बी करेक्ट. अदरवाइज अगर आप इंडिपेंडेंट की जगह डिपेंडेंट ले लोगे, मतलब रेनफॉल है, रेनफॉल एंड एग्रीकल्चर, अब आप बताइए इसमें से इंडिपेंडेंट कौन सा है और डिपेंडेंट कौन सा है. रेनफॉल विल बी इंडिपेंडेंट, रेनफॉल किसी के बस की बात नहीं है, एंड एग्रीकल्चर विल बी डिपेंडेंट. अगर रेनफॉल ज्यादा होगी या फिर रेनफॉल सही होगी तो एग्रीकल्चर वुड बी. इंडिया इज अ एग्रो बेस्ड कंट्री एंड होस्ट, यू कैन से मैक्सिमम एग्रीकल्चर डिपेंड्स ऑन रेनफॉल. सो इट वुड बी, अगर प्रॉपर होगी तो इट विल बी मोर, अदरवाइज इट वुड बी वाइस वर्सा, दैट वुड बी लेस. सो यू हैव टू बी वेरी मच, यू कैन से कॉशियस अबाउट योर इंडिपेंडेंट एंड डिपेंडेंट वेरिएबल. नेक्स्ट इज सिलेक्ट appropriate scale. Now to over here you need to be very much cautious and you should make your diagram neither too big nor too small. ना तो आपका डायग्राम बहुत बड़ा होना चाहिए nor too small. आपके जितना भी डेटा है you should divide it in maximum 10 to 15 points. 10 to 15 points में अगर आप उसको डिवाइड करोगे, बेस्ट वुड बी 10, देन योर यू कैन से डेटा विल नेवर हैव, योर डायग्राम वुड नीदर बी टू बिग नॉर टू स्मॉल एंड इट विल शो अ प्रॉपर आइडिया. ठीक है, एंड द डिफरेंस बिटवीन द टू वैल्यू शुड बी इक्वल. मतलब अगर पॉइंट वन से लेके पॉइंट टू का डिफरेंस 5 यूनिट्स है तो पॉइंट टू से लेके पॉइंट थ्री का यूनिट का डिफरेंस भी इट शुड बी 5 यूनिट. ठीक है, so that much is important. So this is all about your 3 points we have covered today. What is how the data is presented, I think this was the page, how the data is presented, descriptive method, data table method and graph method, then importance of statistical data, and then we covered the, you can say, what are the prerequisite of collecting data and information. So this much you have to cover in your you can say complete in your homework. So your homework for today will be, I'll write it here, homework first, write down, explain different methods, explain different methods to analyze or present data in economics. This is your first question. Second question will be, explain the importance, explain the importance of statistical information. And third one will be your, what are the prerequisite of collecting and presenting statistical दस आर थ्री एंड एक पेज है कोई, लेट मी यूज दिस वन. ऑल ऑफ यू स्टे होम स्टे सेफ. गुड बाय फॉर टुडे स्टूडेंट्स.